तो हाय गैस, आप देख सकते हैं कि आज हम खुद का पोल्ट्री फार्म में आए हैं। तो कितना चूजा मैंने कितना बड़का बड़का है देखने आए हैं। तो कैमरामैन थोड़ा सा दिखाइए तो मुर्गी फार्म लोग का। तो देखिए कितना अच्छा अच्छा चूजा है। ये लोग हम भोजपुरी में बोलते हैं इसको कि मुर्गी बोला जाता है। और हम लोग आप दिखा भी सकते हैं। देखिए देख भी सकते हैं आप कितना अच्छा चूजा है। और इसको भोजपुरी में